ट्रिपल एच का हथौड़ा असली होता है या नकली? आइए जानते हैं इस हथौड़े की सच्चाई। जब ट्रिपल एच अपने करियर के इनिशियल डेज में होते हैं तब जिस हथौड़े का ट्रिपल एच यूज करते थे उसका हेड रबर का बना हुआ था, मतलब कि फेक होता था। लेकिन एक बार रेसलमेनिया 17 में ट्रिपल एच का मैच होता है अंडरटेकर से। जैसे ही ट्रिपल एच रबर वाले हथौड़े से अंडरटेकर के सर पे मारते हैं, अंडरटेकर का सर फट जाता है और उनका खून निकलने लगता है। इस इंसिडेंट के बाद से ट्रिपल एच को रियल वाला हथौड़ा दिया जाता है, जिसके हेड पे ट्रिपल एच अपना हाथ लगा के दूसरे रेसलर को हिट करते हैं ताकि कोई इंजरी ना हो।